क्या आप जानते हैं भारत में एक ऐसी नदी है जो उल्टी बहती है। क्या आपको इस नदी का नाम पता है? अगर नहीं तो हम आपको बताते हैं नदी कौन सी है और किस राज्य में बहती है। चलिए जानते हैं। भारत की कुल नदियां एक ही दिशा में बहती है और वह दिशा है पश्चिम से पूर्व। भारत की कुल नदियां का बहाव पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर है। चाहे गंगा हो या यमुना नदी, सभी नदियां पश्चिम से निकलकर बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। लेकिन भारत की मात्रा एक ऐसी नदी है जो उल्टी बहती है और वो मध्य प्रदेश से निकलती जो महाराष्ट्र गुजरात से बहती हुई अरब की खाड़ी में मिलती है। और इस नदी का नाम है नर्मदा नदी। ये वही नदी है जिस पे स्टैच्यू ऑफ यूनिटी और सरदार सरोवर बांध बने हैं। भारत के बड़े नदियों में शामिल है जिसकी लंबाई दंडास 312 किलोमीटर है। अगर आप सच्चे भारतीय हैं, लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए।